अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या जा रहा है जिसका तो सब लोग ख्याल कर रहे हैं। तो भाई लोग मैं अपने विलेज को विज़िट करने आया हूँ आज, और यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी है। जैसे कि ये देख सकते हैं, सारा पानी पानी है इधर। और यहाँ पर कटाव लगा हुआ है, अभी गिर रहा है पानी। और इस साइड पे कोई शोर आ रहा है, मेरे ख्याल में कोई गाड़ी आ रही है। और बहुत ज़्यादा तेज़ पानी है गाइस। ये देखें, अभी वो वहाँ पर बोट भी घूम रही है। तो वोटा चाह के सट है ढाई बजे जगह कैसे ये जगह ढाई बजे नहीं जान जी यार तू तो तेर मार दो तू बोलता हूं हाथ गिन में से। हाँ यार, पानी है सारा। और ये हमारे पास जो छोटा सा बंद था वो भी टूटने वाला। और ये अभी फैमिली जो है सारी की सारी बैठी हुई है इधर ही। तेज़ पानी है। और मैं यहाँ पर विज़िट करने आया हूँ। कल को मैंने यहाँ पर विज़िट किया था, तो बहुत सारे कम पानी था। आज जो है रेला यहाँ पर पहुँच गया है। और ये मुजफ्फरगढ़ ज़िला और मौजूद सामटी है बड़ा। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज़ पानी है, जैसे कि पानी का बहाव आप लोग देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा तेज़ है। और ये सब लोग भी वीडियोज़ वगैरह बना रहे हैं, टिकटॉक पर अपलोड कर रहे हैं। तो अभी अगर कोई लोग पानी के अंदर बैठे हैं मुजफ्फरगढ़ वाली साइड पे या फिर हाट मंडी वाली साइड पे, तो उनको मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि वो जल्द से जल्द बाहर निकलें यहाँ से जो है रेला अभी गुजर रहा है। ये देखें, बहुत ज़्यादा तेज़ पानी है। और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप लोग कोशिश करें कि जितना हो सके ऊंची जगह पर बैठें। और यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा तेज़ है और इसका कोई भरोसा नहीं है। अभी बहुत ज़्यादा पानी जो है यहाँ से गुजर रहा है।